है तो मुकाबला करना है तो सामने आ, मर्दों की तरह। देखो तो सही कितना दम है तुझमें। Speaker check. DJ Sachin Kamal. चेतावनी, इस प्रस्तुति में उच्च बांस है। आवाज की तीव्रता आपके कानों पर भारी असर डाल सकती है। कृपया सावधान रहें। आप चेतावनी को नजरअंदाज कर सकते हैं, लेकिन इसके परिणाम भयानक हो सकते हैं। Now close your eyes and feel the vocal. 50-50 कोस दूर जब कोई रिश्वत लेता है तो सब कहते हैं मतले, वरना गब्बर आ जाएगा।